नमस्कार दोस्तों, ये है जंगल का व्यू डिस्ट्रिक्ट सिरमौर का। ये जंगल है पूरा। मुझे नहीं पता आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं, मैं थोड़ा जूम करूँ। ये सामने, ये इधर से लेफ्ट साइड डिस्ट्रिक्ट सिरमौर है और ये वाला डिस्ट्रिक्ट शिमला। काफ़ी इंटरेस्टिंग है। एक पुल क्रॉस करके आप विदिन 1 सेकेंड डिस्ट्रिक्ट शिमला पहुंच सकते हो और विदिन 1 सेकेंड आप डिस्ट्रिक्ट सिरमौर। मेन बात यह कि ब्यूटी, व्हाट अ ब्यूटी, बहुत ही सुंदर, शांत, चिड़ियों की चहचहाने की आवाज़, नदी के शोर। उम्मीद करती हूँ आपको ये छोटा सा मिनी ब्लॉग पसंद आया। लाइक, शेयर एंड कमेंट, काइंडली सब्सक्राइब।